ऐसा जीव जिसमें दिल दिमाग और हड्डी तक भी नहीं होती है। ये कैसा जानवर है जी? मैंने तो कभी पहले सुना ही नहीं, देखा भी नहीं। ये कैसा जानवर है? तो देखो, जेलीफिश एक ऐसा जीव है जिसके पास दिल दिमाग और हड्डियां भी नहीं होती। उसका बॉडी 95% पानी से बना होता है। जेलीफिश सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो ओशन इकोसिस्टम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जेलीफिश के पास सिंपल नर्व नेट होता है, दिमाग नहीं। ये 500 मिलियन साल से ओशन में है, डायनासोर के जन्म से भी 250 मिलियन साल पहले। पर मैंने तो कभी रियल में सामने से कभी जेलीफिश नहीं देखी। आपने देखी हो तो कमेंट में यस जरूर लिखना।